तो हेलो गाइस, आज मम्मी हमारे लिए कुछ टॉयज लाए तो इनकी अनबॉक्सिंग करते हैं। पहला है हुला हू। इसको ना पहले से खोल दिया था। ये देखो, अभी हम इसे जोड़ेंगे। इसको जोड़ते हैं, फिर आपको जोड़ के मिलते हैं। हमने पूरा हुला हू बना दिया। इसको एक बार ट्राई करते हैं। अरे यार, गाइस ये हमारा दूसरा ये रोप है गेम। ये रोप टैंगल ट्विस्टर। चलो इसकी हाँ। अनबॉक्सिंग करते हैं। ओह, ये मैंने स्कूल में भी खेला है। इसमें हम लोग रस्सियाँ उड़ाते हैं और फिर उसको हमें अनटैंगल करना होता है, फिर उसको निकालना होता है। जिसके पास ज्यादा रस्सियाँ होंगी निकाल के वो जीत जाएगा। ये रहा हमारा तीसरा। टाइम इसमें क्या निकलेगा? ये क्या है? ठीक है ये बड़ा अजीब है ना? माँ, ये कुछ वैसे एक बार अनबॉक्सिंग करते हैं, पता नहीं क्या है। अरे भाई, क्या है? ओ, ये ऐसे कुछ एक्सरसाइज का लग रहा है ना? हाँ, ये भी कुछ ऐसा ही है। पता चला, इसमें हम पैर रख के इसमें जंपिंग करते हैं। और कुछ ऐसी आवाज आती है, कुछ क्यूटी सी। अभी आती है। हम आपको ऐसी एक नेक्स्ट वीडियो डालेंगे जिसमें हम बताएंगे गेम्स को कैसे खेलते हैं। तो ये हमारा दूसरा चौथा है हमारा। हाँ। और इसका नाम है LCD ड्राइंग पेन। जैसे आप लोगों ने भी यूज़ करा होगा। ये क्या होता है, यहाँ से बटन दबाते हैं और फिर जो हमने लिखा होता है और इसके अंदर एक पेन मिलता है जिससे हम ड्राइंग कर सकते हैं और इस बटन से फिर से इरेज हो सकता है। एक बार इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। हाँ, इसने हमें खोल दिया। इसके अंदर पाउच था, इसके अंदर से पेन निकला। अब इसको ट्राई करते हैं। ये देखो गाइस, हो गया। होता है। सब्सक्राइब। हमारे 5th गेम है मेमोरी चेस। एक बार इसकी अनबॉक्सिंग करके देखते हैं। हाँ, इसमें ऐसी डॉट्स है और ऐसे लग रहा है इसमें आता भी होता है। इसमें इसमें ऐसा कुछ खेला मैंने जाता कुछ है। देखा, इसमें ऐसा कुछ डाइस है, उसको ऐसे रोल करते फिर डाइस निकालते रोल हैं। करके ऐसी कुछ। हाँ। इसमें डाइस नहीं है। हाँ, ये रही मेरी डाइस और ये हमारी गोटियाँ। हम आपको ऐसी एक नेक्स्ट वीडियो डाले, मैं आपको फिर से बता रही हूँ। फिर हम सारी गेम्स खेलेंगे। गाइस, ये हमारा लास्ट 6th इतना बड़ा। हाँ। अरे अरे अरे, हाँ अब होगा। इसकी अनबॉक्सिंग करके मिलते हैं हम। और ये जाइंट चेस है। ये देखो, ये जाइंट चेस भाई बॉय। चेस बोर्ड है। ये ब्लैक गोटियाँ है। ये वाइट गोटियां हैं, अरे इतनी बड़ी बड़ी। तो बाय गाइस, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगा तो लाइक और शेयर सब्सक्राइब करना। बाय। बाय।